जो जी। कबूतरों से जो खांसी होती है वो सबसे डेंजरस होती है। अच्छा जी। क्योंकि उसमें जो है रिवर्सिबिलिटी थोड़ी कम हो जाती है लंग की वापस आने का। अच्छा। मतलब एक बार आपके लंग्स अगर से स्ट्रक्चरली फिक्स हो गए, हार्ड हो गए, तो वो मुश्किल हो जाती है आने। फिर भी जो बिल्ली का जो है, बिल्ली आप एक बार बाहर निकाले घर से आपके या कहीं दे दिए किसी को आप, तो आप उसके बाद घर को क्लीन कर लिए तो आपकी इंशाल्लाह जो है सो वो जो खांसी है और जो कैफियत है वो काफ़ी दिनों में इंशाल्लाह रिवर्स हो जाएगी।